हाय दोस्तों, स्वागत है आपका आज के नए वीडियो में। पिछली वीडियो में हमने ड्राई कप के बारे में जाना था। आज हम उसी में यूज़ करने वाली सिरप टस्कुडिएक्स का ओवरव्यू करेंगे। इसके कॉम्पोजिशन, यूजेस, डोसेस, साइड इफेक्ट, कॉन्ट्राइंडिकेशन एंड इसकी प्राइस। तो चलिए शुरू करते हैं। टस्कुडिएक्स ब्लू क्रॉस कंपनी की दवाई है। इसमें डेस्ट्रोमेथार्पन, क्लोरफेनामाइन मैलेट, फेनालेप्रिन होता है। सबसे अच्छी बात इस सिरप की ये है कि इसमें डेस्ट्रोमेथार्पन 15 मिलीग्राम होता है, नहीं तो बहुत सारे सिरप में ये सिर्फ 10 मिलीग्राम होता है। टस्कुडिएक्स ये शुगर फ्री दवाई नहीं है, इसलिए डायबिटिक पेशेंट्स इसे यूज़ ना करें। डायबिटिक पेशेंट एस्टाकैंडिएक्स यूज़ कर सकते हैं। टस्कुडिएक्स एक एंटीहिस्टामिनिक एंड एंटी एलर्जिक दवाई है। अब देखते हैं इसके यूजेस। ए ड्राई कप में, सर्दी में, नेज़ल डिकंजेशन के लिए, स्नीजिंग में, वाटरी आइज में, एलर्जिक खांसी में यूज़ होती है। डोसेस 3 साल से कम बच्चे में इसे यूज़ ना करें। 3 से 6 साल के लिए 2.5 ml 3 बार, 6 से 12 साल के लिए 5 ml 3 बार, 12 से 18 साल के लिए 7.5 ml 3 बार, एडल्ट में 10 ml 3 बार। ये दवाई अगर पीते वक्त अगर इसे गार्गल करके ले तो जल्दी पेट करती है। साइड इफ़ेक्ट्स: डिजीनेस, ड्राउजीनेस, नौशिया, वोमिटिंग एंड स्टमक पेन, ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स है। कॉन्ट्राइंडिकेशन: जिन लोगों को एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन चालू हो वो लोग इसे यूज़ ना करें। प्राइसिंग: ये 100 ml और 60 ml ऐसे दो वेरिएंट में आती है। 100 ml की प्राइस है 90 रुपीज़ एंड 60 ml की प्राइस है 64 रुपीज़। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।